हेलो गाइस, आज हम वीडियो में बताने वाले हैं कि जो आपका वीवो फ़ोन है तो वीवो फ़ोन की सेटिंग्स पे जाकर जो हमारे फ़ोन में स्पीकर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम है, तो जो स्पीकर है फ़ोन का सही से काम नहीं करता है, तो स्पीकर की जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कैसे कर सकते हैं वीवो फ़ोन में। तो आज हम वीडियो में बताने वाले हैं कि स्पीकर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं और साथ में साउंड प्रॉब्लम को भी कैसे ठीक कर पाएंगे। तो आज हम वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ में ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि फ़ोन के आइकन्स हैं इस तरीके से शो हो रहे हैं। तो आपको स्वाइप करना और स्वाइप करते ही वाला आइकन्स ओपन आएंगे। सेटिंग्स पे जाना और क्लिक करते ही फ़ोन की सेटिंग्स ओपन आएगी। तो जो हमारे फ़ोन में जो स्पीकर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम है, साउंड प्रॉब्लम है, सॉल्व कैसे करेंगे। सबसे पहले तो जाना है साउंड प्रॉब्लम, सबसे ज़्यादा साउंड एंड वाइब्रेशंस पे जाना है। और हमारे फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम होती है, साउंड वगैरह सही से काम नहीं करता है, तो जो साउंड की प्रॉब्लम है इसको सॉल्व कैसे कर पाएंगे। तो आप देख सकते हैं सेटिंग शो हो रही है, तो आपको सिंपली इस पर जाना है डू नॉट डिस्टर्ब। अगर आपका फ़ोन साउंड है जो फ़ोन का कभी शो होता है कभी शो नहीं होता और सही से नहीं आ रहा, तो इसके ज़रिए भी आप साउंड की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ऑफ कर देंगे तो कोई भी शेड्यूल के हिसाब से साउंड की प्रॉब्लम हमारे फ़ोन में नहीं आएगी। तो इस तरीके से भी आप साउंड की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं अपने फ़ोन के जो डू नॉट डिस्टर्ब ऑप्शंस को ऑफ करके। नहीं तो बिल्कुल भी वॉइस अगर आपके फ़ोन में शो नहीं होती है स्पीकर की, तो इसको भी आप सॉल्व कर पाएंगे। सिंपली आपको यहाँ से फ़ोन को रीस्टार्ट कर देना होगा। जब आप फ़ोन को रीस्टार्ट कर दोगे तो हमारी जो स्पीकर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी रीस्टार्ट होते ही। इसको आप ठीक कर सकते हैं। तो आपको थोड़ी देर इंतज़ार करना होगा। आपको थोड़ी देर इंतज़ार करना होगा। थोड़ी देर बाद जो हमारी स्पीकर की जो प्रॉब्लम है वो ऑटोमेटिकली ठीक हो जाएगी। तो देख सकते हैं थोड़ा टाइम लग रहा है बनाने में, तो आपको थोड़ी देर इंतज़ार करना होगा। देख सकते हैं कि हमारा फ़ोन है ऑन हो चुका है। तो आप देखते हैं इस तरीके से इसको ओपन करते हैं तो जो हमारी स्पीकर प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। जो हमारे स्पीकर में वॉइस वगैरह होगी सही तरीके से शो होने लगेगी। तो इस तरीके से आप स्पीकर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, उसको ठीक कर सकते हैं। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब